भाई जैसे ही मौसम चेंज होता है लोगों के यहाँ बीमारियाँ आने लगती है। अभी बारिश के मौसम में बीमारी चल रही है भाई आँखों की और सर्दी जुकाम, कबूतरों में खांसी वगैरह, इन्फेक्शन। तो भाई इसके लिए आपको क्या करना है, छोटी सी वीडियो रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दवाई की जो क्वांटिटी बता रहा हूँ ये बिल्कुल बराबर रखें, ज़्यादा नहीं देनी है। ठीक है भाई, मेरे हाथ में ये जो आपको दवाई दिख रही है, तो भाई ये दवाई आपको कबूतरों को पिलानी है। जिस कबूतर को आँख की प्रॉब्लम हो, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो, नाक बह रही हो। कहाँ से घुस गई तू, निकल। अरे यार, चल बाहर निकल, बाहर निकल जा। ये इधर से निकल, चल। अरे यार, ये कबूतरी पानी पीने के लिए अंदर घुस गई थी। ठीक है, तो भाई आपको ये जो दवाई है, दवाई की कीमत भी ज़्यादा नहीं है, मैं आपको दिखा दूंगा दवाई की कीमत भी। ठीक है, ये देखिए, दवाई की कीमत भी 60 रुपये है। कुछ आपको डिस्काउंट इस पर मिल जाएगा, तो भाई और भी अच्छी बात है। तो आपको क्या करना है, इस जो दवाई की बड़े कबूतर को 5 से 6 बूंदें पिला देनी है, सुबह दाना खाने के बाद, शाम को भी दाना खाने के बाद। और भाई सर्दी जुकाम खांसी ये तो इस दवाई से हो जाएगा। और उसके बाद आपके कबूतर की अगर आँख बह रही है, ठीक है, आँख में कीचड़ हो रहा है, तो एक बेटनासोल की टेबलेट आपको दे देना है कबूतर को। ठीक है भाई, एक बेटनासोल की टेबलेट दे देनी है। और ये 4 से 5 बूंद 6 बूंद भी आप पिला सकते हैं ड्रॉपर की सहायता से। अब भाई आपको करना क्या है, कबूतर को जब ये दवाई पिलाएं, ड्रॉपर की सहायता से आपको दवाई पिलानी है, गोली बेटनासोल। ठीक है, ये हो जाएगा आपके कबूतर की आँख का और सर्दी जुकाम का ट्रीटमेंट। इसकी ज़्यादा मात्रा नहीं लेनी है, छोटा बच्चा हो तो भाई ये दवाई आपको सिर्फ और सिर्फ 2 बूंद पिला देनी है ना। बाकी आपके कबूतर को कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया तरीके से आपका कबूतर ठीक हो जाएगा। तो आप ये ज़रूर पिलाएं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।